जी, ओम प्रणाम। मुझे कफ की परेशानी 10 सालों से लगभग। वात योगा करते हैं, उस पित्त। समय भी कंटिन्यू कफ निकलता रहता है, कुछ खाते ही कफ निकलते हैं। कफ के लिए वैसे आज वजह मैंने से हो गए। सबसे शुरुआत में कफ के लिए ही बोला था मैंने। कफ के लिए फिर एक बार बता देता हूं, क्योंकि ये बहुत बड़ी समस्या है। वात पित्त कफ, ये तीन ही दोष बड़े होते हैं। तो अभी वैसे भी सर्दी का प्रारंभ हुआ, तो कफ और वायु ये दो बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे लोगों को। दर्दें बहुत ज़्यादा बढ़ते हैं, और कफ। तो कफ के लिए एक बार फिर से बता देता हूँ। ये जिनके नाक बंद हो जाते हैं वो तो ये नेचुरल इनहेलर है। सरसों का तेल भी नाक में डालें, एकदम से पूरा कफ बाहर आ जाता है। ये बहुत अच्छी औषधि है। षडबिंदु तेल डाल सकते हैं, दिव्य धारा भी सूंघ सकते हैं, च्यवनप्राश ले सकते हैं जिनको कफ है वो। श्वासारी क्वाथ, गिलोय का क्वाथ लगातार पीजिए। और श्वासारी, त्रिकुटा, प्रवाल, स्वर्ण वसंत मालती, शहद से 1-1 ग्राम ऐसे ले सकते हैं। श्वासारी, त्रिकुटा, सीतोपलादी, शहद से 1-1 ग्राम चाटते हैं ना, पूरा अच्छा हो जाता है कफ। और प्राणायाम, रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए प्राणायाम से बेहतर कुछ भी नहीं है। आप उसका नियमित अभ्यास कीजिए, और ये जो मैंने औषधियाँ बताई इनका सेवन कीजिए। हाँ, ठंडा पानी मत पीना, और घी, तेल जितना भी तला हुआ है उससे परहेज करना। थोड़ा सादा खाना लीजिए, दही छाछ भी थोड़ी देर बंद कर दीजिए। कफ कोल्ड 100% ठीक हो जाता है।